हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक सीलिंग फैन में ये बैरिंग निकाल के दिखाऊंगा। ये पुलर से भी निकल सकता है, लेकिन इसमें पुलर जो अटक नहीं रहा। मेरे पास इस तरह का पुलर है। ये पुलर जहाँ पे अटक नहीं रहा क्योंकि नीचे इसके जगह नहीं है इसको अटकने के लिए। अगर ये अटक जाता तो इससे निकल जाता, लेकिन इससे काम नहीं चलता। अगर इससे काम ना चले तो हम इस बैरिंग को कैसे निकालें, इसीलिए मैं पहले निकाल रहा था, तभी मैंने सोचा चलो वीडियो बना देता हूँ। इस तरह का एक कोई भी स्क्रू लेके जो इस बैरिंग के बीच जा रहा हो, इस तरह से इस बैरिंग के बीच अटक रहा हो, लेकर उससे हम इस तरह की मोमबत्ती, ये देखो, ये मोमबत्ती को लेकर हम इसको निकालेंगे। चलो दोस्तों, देखते हैं कैसे निकालता हूँ मैं। आप देखिए। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना और साथ साथ इसको लाइक भी करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। जो देखो कैसे, अगर आपके पास इस तरह की कोई सॉफ्ट हो जो इसके भीतर जा रही हो तो उससे भी काम चलेगा। मेरे पास सॉफ्ट नहीं थी, इसलिए मैं ऐसे निकाल रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये ऊपर आ गया है। ये देखिए दोस्तों, और ऊपर आ गया है। आ गया।
ये देखिए दोस्तों, आ गया है बाहर। ये देखिए, एक मिनट करते हैं। इधर देखो, ये देखिए, ये मोम हमने जो इसमें डाली थी, ये देखिए, ये देखिए, इसको कुछ नहीं हुआ, बिल्कुल ठीक है। हमने जो बैरिंग था वो निकाल दिया है। ये रहा बैरिंग, ये रही मोम जो इसमें डाली थी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।